الفاتحة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، باعث الأنبياء والمرسلين، والصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير سيدنا ونبينا وشفيعنا إن شاء الله أبي القاسم محمد. اللهم صل عليه وعلى أهل بيته مظاهر جلالك وجمالك، واللعن على أعدائهم الشاكين فيهم المنحرفين عنهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى وقوله الحق: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. صلوات بر محمد. آیہ کریمہ جس کی تلاوت کی گئی ہے، ارشاد حضرت حق جل وعلا ہوتا ہے کہ وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ، جو بھی اسلام کے علاوہ کسی دین کو اختیار کرے گا سو وہ اس سے قبول نہیں کیا جائے گا. وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اور ایسا شخص قیامت میں گھاٹا اٹھانے والوں میں ہوگا. اس میں کوئی شک نہیں ہے، اللہ کا احسان ہمارے آپ کے اوپر ہے کہ اس نے ہم کو آپ کو ایسے گھر میں پیدا کر دیا کہ اسلام نصیب ہو گیا. اس میں ہمارا کوئی رول نہیں ہے. قابل قدر تو وہ لوگ ہیں کہ جو تحقیق کر کے اس راہ پر آئے ہیں. ہمارے اوپر تو کرم ہے اللہ کا کہ اس نے ایسے گھر میں پیدا کر دیا کہ ہم کو اسلام مل گیا، اور اسلام میں بھی وہ شاخ مل گئی جو اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام سے ہے. اور یہ دین کوئی نیا بھی نہیں ہے. قرآن کہتا ہے ملت ابیکم ابراہیم ہوا سماکم المسلمین، یہ تمہارا نام مسلمان تمہارے بابا ابراہیم نے رکھا ہے. اور جب یہی دین ہے تو پھر قرآن کو کہنے کا حق ہے کہ اس کے علاوہ ہم کسی دین کو مانتے ہی نہیں. عام طور پر ہم کہہ دیتے ہیں کہ اللہ کے نزدیک پسندیدہ دین اسلام ہے، تو اس کا مطلب کچھ دین اور ہیں جو غیر پسندیدہ ہیں. بٹ پسندیدہ اور غیر پسندیدہ کی بات ہی نہیں ہے، اس لیے کہ جو آیت ہے اس سے یہ محسوس ہوتا ہے کہ اس کے علاوہ کوئی دین ہی نہیں ہے. ان الدین عند اللہ، بے شک اللہ کے نزدیک دین الاسلام، اسلام ہے، دیٹس آل، بس. تو دین اگر کوئی ہے، مذہب اگر کوئی ہے، شریعت اگر کوئی ہے جو ریکگنائزڈ ہے خدا کی طرف سے، ریکگنائز کیا، اسی نے تو بھیجا ہی ہے، تو وہ فقط اور فقط اسلام ہے. اب اگر ہم کو جو ہے واقعاً خدا کی خوشنودی چاہیے تو اسلام اختیار کرنا پڑے گا. یہی آیت بھی کہتی ہے کہ جو بھی اسلام کے علاوہ کوئی دین اختیار کرے گا ہم اس سے قبول نہیں کریں گے، اور ایسا شخص قیامت میں گھاٹا اٹھانے والوں میں ہوگا. تو اسلام کیسے قبول ہوتا ہے، قبول کیا جاتا ہے؟ کچھ نہیں، کلمہ پڑھ لو، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ، ہو گئے مسلمان. کا ظاہری طور پر بے شک، لیکن واقعاً کیا کلمہ پڑھ لینے کے بعد ہم مسلمان ہیں؟ کیا اچھا، کلمہ تو چھوڑیے، آپ کلمے کے بعد آپ نماز بھی پڑھتے ہیں، تو کیا نماز پڑھنے والا مسلمان ہے؟
क्या रोज़ा रखने वाला मुसलमान है? बज़ाहिर है, हम उससे इनकार नहीं कर सकते, लेकिन उस इस्लाम से फ़ायदा क्या अगर खुदा हमारे आमाल को कबूल न करे? सलावात, आप कबूलियत करो। और अगर हम दीन को देखेंगे ना, तो एक रिवायत बड़ी गजब की है, पहले उसको मैं अर्ज कर दूं ताकि हम ये समझ लें कि मुसलमान घर में पैदा होना ये कोई बहुत कामयाबी की दलील नहीं है। रजा, तकी, नकी नाम रख लेने से कोई मुसलमान और शिया नहीं होता। हो सकता है कि आप अबा कबा पहनते हो बट शिया ना हो, हो सकता है कि आप बेहतरीन शायर हो शिया ना हो, हो सकता है कि आप साहिब बयाज हो शिया ना हो। मौलाना होना और है, शिया होना और है, शायर होना और है, शिया होना और है। अब कौन सा शिया शिया कहलाता है? कि जिसके आमाल कबूल हो, दावे से तो नहीं होगा ना, जिसके आमाल कबूल हो। और आमाल में भी कबूलियत की मेन बुनियाद क्या है? इश्क अहले बैत, सलावात। मैं धीरे धीरे, आप चाहे जितना अमल करते जाइए, नमाजों पर नमाजें पढ़ते जाइए, रोज़ों पर रोज़े रखते जाइए, हज पर हज करते जाइए, लेकिन क्या ये सारे आमाल हमारे कबूल हैं? उसकी आसान सी मिसाल ये मस्जिद है और माशाल्लाह बड़ी मेंटेन है, अल्हम्दुलिल्लाह। इस मस्जिद को बनाने में 1-2 लाख रुपए लग गए, तो किसी को ठेका दिया गया होगा, कहीं से सीमेंट आई होगी, कहीं से बालू आया होगा, कुछ मजदूर रहे होंगे। मस्जिद बन के तैयार हो गई, इत्तेफाक से 29 शाबान को काम ख़त्म हो गया, तो यह हुआ कि अब सामने रमज़ान है तो इफ्तिताह भी इफ्तारी से कर ली जाए। तो अब इफ्तारी में बड़ा इंतज़ाम हुआ साहब, 50-60 हज़ार 2 लाख रुपए का इंतज़ाम किया गया। कि इतने में वो चला आ रहा है ठेकेदार बेचारे, भैया वो बच्चों को गांव जाना है, रमज़ान है, पैसे। अरे भाई रमज़ान ख़त्म होने दो, भी रमज़ान में कुछ चंदा वंदा होगा दे देंगे। जो है वो बालू वाला आ रहा, भाई साहब मेरे पैसे दे दिए। वो लोहे वाले आ रहे हैं, भाई साहब मेरे पैसे। एक नया पैसा किसी को दिया नहीं आपने। आपकी इफ्तारी कबूल है? आपकी मस्जिद छोड़िए, अपने घर में आपने अगर अदा नहीं किया है, उसमें आप नमाज पढ़ सकते हैं, उसमें आप अज़ादारी कर सकते हैं। तो ये किसी जो है वो पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आयतुल्लाह होने की ज़रूरत नहीं है। ये 2-2.5 गांव का आदमी, हम जैसा देहाती भी इस बात को समझता है कि जब तक मजदूरी अदा नहीं कर लेंगे आपका कोई अमल काबिल कबूल नहीं है। आपके घर की मजदूरी अदा ना हो तो नमाज कबूल नहीं, मस्जिद की मजदूरी अदा ना हो तो नमाज कबूल नहीं। जिस नबी ने दीन फैलाने के लिए साहिर कहा गया, जादूगर कहा गया, सारी मुसीबतें बर्दाश्त की, जब तक उसकी उजरत हम आप अदा न कर लेंगे, क्या हमारी नमाज कबूल होगी? क्या हमारा रोज़ा कबूल होगा? क्या हमारी इबादतें कबूल होंगी? तो जब तक नबी की उजरत अदा नहीं करेंगे, ना नमाज से कोई फ़ायदा है, ना रोज़े। कभी हम अदा करने को तैयार हैं, बताइए उजरत है क्या? का कुरान ने कहा, आप कह दिए मुझको कुछ नहीं चाहिए, बस मेरे बच्चों से मोहब्बत करते रहना, सलावात। यही ना है बात, कोई नई बात तो नहीं चलती है। أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى, पैगंबर आप कह दीजिए मुझको कुछ नहीं चाहिए रिसालत की उजरत के सिलसिले में, सिवाय इसके कि मेरे कराबतदारों से मोहब्बत की जाए। अब अगर मोहब्बत नहीं है तो हमारा कोई अमल काबिल कबूल? तो जब अकल कहती है तो हदीस मानने में क्या जहमत है आपको? अक्ल ने कहा ना कि अगर मोहब्बत अहले बैत नहीं है, उजरत नहीं है, तो अमल काबिल कबूल नहीं है। और उजरत क्या है? मोहब्बत अहले बैत है, और अहले बैत की पहली फ़र्द का नाम है अली। तो जब ये बात अकलन तय है तो इस हदीस को मानने में क्या जहमत हमको आपको है? नबी ने फरमाया अली, अगर कोई शख्स रोज़ों पर रोज़े रखता जाए, नमाजों पर नमाजें पढ़ता जाए, हज पर हज करता जाए, कोह उहद के बराबर सोना और चांदी राह खुदा में खैरात करता जाए, सफ़ा और मरवा के दरमियान सही करता हुआ मजलूमियत के आलम में कत्ल कर दिया जाए, अली अगर तुम्हारी मोहब्बत उसके दिल में नहीं है तो ऐसा इंसान जन्नत की खुशबू नहीं सूंघ सकता। देखिए दो चीज़ें हैं, एक ये है कि जन्नत में नहीं जा सकता। यहाँ रिवायत ये नहीं कहती कि जन्नत में नहीं जाएगा, क्या कहा रिवायत ने? जन्नत की खुशबू नहीं सूंघ सकता। खुशबू, खुशबू की अपनी औकात है,
कुछ खुशबुएं वो हैं, हाँ है अभी असर, कुछ खुशबुएं ये हैं कि ये यहाँ बैठे हैं, कुछ खुशबू वो है कि वहाँ से जो है वो महसूस हो रही है। तो खुशबू की अपनी औकात है ना, कुछ यहाँ से महसूस होगी, कुछ यहाँ से महसूस होगी, कुछ यहाँ से महसूस होगी। अब अगर रिवायत कहती है जन्नत की खुशबू नहीं सूंघ सकता, तो पहला सवाल यह है कि जन्नत की खुशबू जाती कितनी दूर तक है। सलावात पहले ये तो खुशबू जाती कितनी दूर तक। अभी मैं वो रिवायत आपको सुना रहा हूँ, उसको यहीं छोड़ दीजिए। मैं गांव का आदमी, मुझको तजुर्बा है, आप लोगों को नहीं होगा। एक आदमी एक घंटे में पैदल कितना चल लेगा? नॉर्मली 4 किलोमीटर आराम से, थोड़ा और स्पीड बढ़ा देगा तो 5 तक जा सकता है। 4 किलोमीटर है ना, 5 किलोमीटर 24 घंटे में कितना चलेगा? अब राउंड फिगर में चलिए 100, एक दिन में 100 किलोमीटर चलेगा तो 30 दिन में 3000। तो अब 3000 24 घंटा तो नहीं चलेगा ना, आदमी आराम करेगा कुछ करेगा, तो 2000 माइनस कर दीजिए। एक महीने में एक आदमी चलता है कितना? 1000 किलोमीटर, तो 12 महीने में 12000। और अगर एक आदमी एक साल में 12000 किलोमीटर चलता है, पैदल की बात है, तो 500 साल में 12×5=60 कितना हुआ? 6 लाख हुआ ना, 6 लाख किलोमीटर। उसको भी आप जितना चाहिए कम कर लीजिए। रिवायत कहती है कि बाज़ रिवायतों में 2000 है, कम से कम जो रिवायत है वो 500 की है। रिवायत कहती है कि जन्नत की खुशबू 500 बरस के फासले से महसूस की जा सकती है। अब आप समझे कि जन्नत की बू कितनी दूर तक जा रही है। और अब रिवायत में मज़ा आएगा कि अगर अली की मोहब्बत नहीं है तो आप इतना दूर रखे जाओगे कि जन्नत की खुशबू महसूस नहीं कर सकते। सलावात बरमाने पर बुनियाद और बेस काहे पर है? इश्क़े अहले बैत, इश्क़े अमीरुल मोमिनीन। बगैर इसके ना हमारी नमाज कबूल होगी, ना रोजा कबूल होगा, ना हज। हो गई बात, तो एक बात तो तय हो गई, कुछ चीजें कुछ चीजों की वजह से कबूल की जाएंगे। जैसे आमाल कबूल होंगे किसकी बुनियाद पर? इश्क़े सवाल, इश्क़े अहले बैत कब कबूल होगा? सलावात बर मोहम्मद। सारे आमाल की कबूलियत का दारोमदार काहे पर है? बॉस मोहब्बत अहले बैत की मोहब्बत ने कुछ करते जाओ कोई फायदा नहीं है। खूब अहले बैत की मोहब्बत है हमारे दिल में, हो गया काम हमारा का। सवाल इस बात का है कि मोहब्बत का हम दावा कर रहे हैं ना, किसकी मोहब्बत का? अहले बैत की। तो हमारे कहने से हम मुहिब अहले बैत कहलाएंगे या जिनकी मोहब्बत का हम धम भरते हैं जब तक वो एक्सेप्ट ना करें? अब ये कैसे पता चलेगा? इसलिए कि ये तो मरने के बाद ही पता चलेगा कि हमारा क्या हाल है। ये हम ये सब दिखावा कर रहे थे, नामो नमूद कर रहे थे, वाकई मुहिब अली हैं, ये कैसे तय होगा? कमरने के बाद पता चलेगा। अगर सिरात से गुजर गए तो गोया मुहिब अली थे। सलवाद ये भी सुनते चलिए, अगर सिरात से गुजर गए तो गोया मुहिब अली थे। क्या मतलब? हमने कहा रिवायत ये कहती है कि ला यजूज़ु अला सिरात, सिरात से कोई शख्स गुजर नहीं सकता। सिरात किसे कहते हैं? जिसरुन अला जहन्नम, जहन्नम के ऊपर एक पुल है, उसके ऊपर से गुजरना है। तो जाएगा तो आदमी, मगर गुजर कोई नहीं सकता है सिवाय उन लोगों के जिनके पास अमीरुल मोमिनीन सलामुल्लाह अलैह का दिया हुआ इजाजतनामा होगा। रिवायात में लफ्ज इस्तेमाल हुआ जवाज का, कि जब तक अली की तरफ से जवाज नहीं होगा। आज की अरबी में जवाज जो है वो पासपोर्ट को कहते हैं। भाई इस मुल्क से उस मुल्क जाने के लिए पासपोर्ट चाहिए, तो इस दुनिया से उस दुनिया में जाने के लिए कुछ तो चाहिए ना पार। तो वो जवाज जब तक ना होगा तब तक इंसान सिरात पार नहीं कर सकता। जवाज किसको मिलेगा? अली जिसको चाहेंगे देंगे।
अब वहां पहुंच गए हम, ये और बात है कि सबकी रफ्तार अलग अलग होगी, उससे हमारे बहस नहीं है ना हमारे मौजू में है। अब वहां पहुंचे, हमको जो है वो मौला की तरफ से इजाजतनामा नहीं मिला, अब हमारा क्या होगा? अच्छा, बरगश नहीं है, वापसी नहीं है, इसलिए कि एक कुरान में आयत है कि मरने के बाद जो होगा, अजीब आयत है, ये आयत सुनिए आप, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, होगा क्या? अगर सिरात से क्रॉस नहीं हो पाए तो होगा क्या? कुरान कहता है व इम मिनकुम इल्ला वारिदुहा, कोई बचने वाला नहीं है, सबको वारिदे जहन्नम होना है। अब्बास कहते हैं कि वारिद का मतलब जो है वो पहुंचना, इसलिए कि दोनों लफ्ज दोनों माना में कुरान ने इस्तेमाल किया है, वारिद के मानी दाखिल होने के भी हैं और वारिद के मानी बोलिए पहुंचने के भी हैं। जनाब मूसा का किस्सा सुना होगा आपने, जा रहे थे दो लोग आपस में लड़ रहे थे, कुरान कहता है कि हाजा मिन शियातिही व हाजा मिन अदुवे, एक जनाब मूसा का शिया था एक उनका दुश्मन था, दोनों लड़ गए। तो अब जो बेचारा मूसा का शिया था वो थोड़ा कमज़ोर पड़ गया, तो उसने फरियाद की जनाब मूसा से, मूसा अलैहिस्सलाम पढ़ लो, एक लगाया उसको कुरान की रूह से, वो गिरा वहीं, ख़त्म हो गया, मर गया। तब तक जो है वो गांव से भागा भागा एक आदमी आया, कहने लगे मूसा निकल लो यहाँ से, वो सब आ रहे हैं गांव वाले, समझ गया सब मर डालेंगे तुमको। चला गया मूसा वहाँ से, चल पड़े, लगे तो अकेले हैं और पूरी पब्लिक पीछे आ रही है, चलते चलते कहाँ आए, अब यही लफ्ज़ कुरान ने यूज़ किया, फलम्मा वरदा मा आ मदीना, जब मूसा चाहे मदीन पर वारिद हुए। तो अब ये वारिद हुए का मतलब दाखिल हुए नहीं हुआ, वारिद हुए का मतलब पहुंचे, तो एक माना है वारिद के पहुंचने की, दाखिल के भी हैं वो दूसरी आयतों में मिलेगा। तो यहां का मतलब शायद ये हो कि हर आदमी को जहन्नम पर वारिद होना है, तो वारिद होने का मतलब जहन्नम में चला जाएगा। यहां पर मुफस्सरीन कहते हैं यानी जहन्नम से गुजरना सबको है, सलावत पर मोहम्मद वाले, जहन्नम से गुजरना सबको है। अब इसी से सिरात का इस बात करते हैं, अलबत्ता बास कहते हैं कि साहब आपके पास दलील क्या है कि वारिद के माना पहुंचने के हैं, इसलिए कि वारिद के माना दाखिल के भी हैं, चलिए वो भी सुनी लीजिए। इसलिए ज़रा सा हमने देखा कि मोहम्मद रजा भाई यूं हुए, तो हमने कहा जब तवज्जो है तो लाओ इसको भी बयान कर दिया जाए, सलावत पर वारिद के माना दाखिल होने के भी हैं, वो कहाँ हैं? उसी कुरान में है, इरशाद होता है कि इन्नकुम वमा ताबुदून मिन दूनिल्लाही हसबु जहन्नम, तुम और जिन चीज़ों की तुम इबादत करते हो अल्लाह के अलावा सब जहन्नम का ईंधन है, होगा क्या? अंतुम लहा वारिदीन, और तुम सब के सब जहन्नम में वारिद हो जाओगे। यहाँ वारिद होने का मतलब थोड़ी है कि सजा दिए जाएंगे जहन्नम के किनारे किनारे, यानी सबको जहन्नम में दाखिल होना है। बड़ी खूबसूरत बहस यहाँ मुफस्सरीन की है कि अगर हम वारिद के माना पहुँचने के लेते हैं, चलिए सिरात है उसमें कोई टेंशन नहीं है, लेकिन अगर वारिद के माना दाखिल होने के हैं तो इसका मतलब सबको जहन्नम में जाना है। चलिए हम आप चले गए, कुछ खट्टा कुछ मीठा वाले, सलमान भी जाएंगे आगे की तो मेरी हिम्मत नहीं है लफ्ज़ बोलने की, सलमान भी जाएंगे माज़ल्ला, अबूज़र भी जाएंगे, मिक़दार भी जाएंगे, अगर वारिद के माना दाखिल के आए, कुरान कहता है कोई बचने वाला, सबको जाना है, तो दाखिल में क्या बात? बाज़ बुज़ुर्गों कहना कि अगर आप दाखिल भी ले, अव्वल तो सिरात की मीनिंग आती है, बट अगर दाखिल के माना भी लेते हैं तो कुरान ने जहन्नम में जाने की बात की है, जहन्नम में जलने की बात नहीं की है, सलावत पर जहन्नम में जाना और है, और जहन्नम में जाके मुअज्जब होना वो और है। का जब अजाब नहीं होना जहन्नम में डालने की जरूरत, कहा इसका भी फलसफा है
का जहन्नम में इसलिए डाला जाएगा मोमिन गैर मोमिन सबको, ताकि जो मोमिन है उनको नेमतों का सही लुत्फ मिल सके और जो वाकई जहन्नमी हैं उनके अजाब में शिद्दत पैदा हो जाए। का कैसे का दोनों वहीं वहीं हैं, ये तड़प रहा है, परेशान है, ये सुकून से गुजरे जा रहे हैं, तो जब उसको तड़पता हुआ देखेंगे तो खुश होंगे नहीं अंदर से, यार अच्छा हुआ मुहिब्बे अहले बैत थे, वरना यही हाल हमारा भी होता। अब जब ये यहाँ से पार होकर जन्नत पहुँचेगा तो नेमतों में लुत्फ में इजाफा होगा नहीं होगा। वो जो बेचारा तड़प रहा, यार तुमको कोई टेंशन नहीं, बड़े आराम से, काश हम भी जो है वो अच्छे अमाल कर लेते। तो डालने का एक फलसफा ये है, बास कहते हैं कि ताकि जहन्नमियों के अजाब में जो शिद्दत पैदा की जा सके और मोमिनीन के जो नेमतें मिलने वाली हैं उसके एहसास में और इजाफा, लुत्फ में इजाफा किया जा सके। कसम ऐसा कैसे मुमकिन है? का दुनिया में अल्लाह ने करके दिखला दिया है, जहन्नम से कम आग नहीं थी जिसमें इब्राहिम को डाला गया। का जब इब्राहिम यहाँ रह सकते हैं तो वहाँ तुम भी रह सकते हो, अपने को ठीक कर लो। सलावात बरम, एक जुजवी बात थी जो मैंने हल्का से उधर भी इशारा कर दिया, लेकिन असल क्या है कि सिरात से गुजरना है। वाइम मिनकुम इल्ला वारिदुहा, कोई नहीं है तुम में से मगर ये कि वारिद जहन्नम होगा, यानी जहन्नम से उसको गुजरना पड़ेगा सिरात से। सुम, अब जब आप वहां पहुंचे तो सब थोड़ी पार हो जाएंगे। अब कुरान की आयत, सुम नुनज्जिल्लजीना तकौ, जो मुत्तकी हैं हम उनको नजात दे देंगे, यानी वो पार हो जाएगा। वह नज़र ज़ालिमीन फीहा जिसिया, और जो जालिम हैं वो इंतहाई जिल्लत के साथ उसी जहन्नम में पड़े रह जाएंगे। तो इसका मतलब कि जाना सबको है, पार कौन होगा? कुरान ने कहा नुनज्जिल लदीन तक़ौ, जो मुत्तकी हैं उनको नजात देंगे। अमीरुल मोमिनीन सलामुल्लाह अलैह, सुनिए मौलाए कायनात के अलकाब बहुत से हैं, मोमिनों के अमीर हैं, मुसलमानों के खलीफा हैं, खलीफतुल मुस्लिमीन, अमीरुल मोमिनीन, इमाम सबके हैं, सारे मुसलमानों के, सारे मोमिनों के। अब इमाम क्या, इमामुल मुस्लिमीन, इमामुल मोमिनीन, कने इमामुल मुत्तकीन। तो इसका मतलब यह हुआ, नंबर एक, अगर आपको वहां से वरका चाहिए तो वरका मिलेगा इमामुल मुत्तकीन से, मुत्तकी नहीं हो जाओगे तो कहां से मिलेगा सलावात। तो पहली चीज, पहली चीज ये है कि बगैर अमीरुल मोमिनीन की इजाजत के कोई सिरात पार नहीं कर सकता। पार वही करेगा जिसके पास मौलाए कायनात का बोलिए इजाजत नामा होगा। तो ये तो वहां मरने के बाद पता चलेगा। अब मालूम हुआ टपक गए वसी साहब, अब जब टपक गए तो कुछ नहीं हो सकता, यार इतनी मजलिसें पढ़ी, ये सब हुआ, ये क्या हुआ? का इसका मतलब मोहब्बत में तुम्हारी खोट था मौली साहब, अगर मोहब्बत ठीक ठाक होती तो पार होते। तो जब वहां पता चलेगा तो पलट नहीं सकते ना। रिवायत है कुरान में है कि कुछ लोग कहेंगे रब्बिरजिउनी, पालने वाले पलटा दे, लअल्ली अअमल सालिहन, मैं अच्छा अमल करूंगा। अल्लाह कहेगा ये सब बकवास करते हैं, फिर जाएंगे फिर वक्त फड़पेंगे, ये एक ठीक होने वाले लोग नहीं है। तो जब वहां पता चलेगा कि हम आशिक अली नहीं है, कुछ कर नहीं सकते, तो अकलमंदी क्या है कि भैया मरने का चक्कर छोड़ो, अभी तय हो जाए कैसे, कोई नुस्खा है कि हम अपने लिए ये तय कर पाए कि हम वाकई मुहिब अली हैं कि नहीं है। इसलिए कि अमामा दलील नहीं है, मजलिस पढ़ना दलील नहीं है। कहाँ से कह दिया? मैंने कहा मैं नहीं कह रहा हूँ, उन्होंने जो चीज़ें बताई हैं फार्मूला। हम लोग तो बहुत पढ़े लिखे नहीं हैं,
लेकिन प्राइमरी स्कूल में जब पढ़ते थे, देहाती आदमी गांव के स्कूल में पढ़े, तो लेकिन उस वक्त के टीचर भी ठीक ठाक होते थे, तो जब मैथ पढ़ाते थे मास्टर साहब तो फार्मूला भी बताते थे कि कैसे चेक करोगे कि तुम्हारा आंसर बोलिए सही है कि नहीं, ये मिलता था ना। तो क्या अहले बैत ने कोई फार्मूला नहीं दिया है कि अगर हम यही जांचना चाहें कि हम मुहिब हैं कि नहीं है, फार्मूला क्या है? एक 20 मिनट वही फार्मूला सुन लीजिए, हम खुद तय कर सकते हैं कि हम दावेदार हैं कि आशिक हैं, सलावत पर मोहम्मद, हम खुद तय कर सकते हैं। नंबर एक, एक और सलावत पर मोहम्मद जल्दी, एक हदीस है, फार्मूले कई हैं, मैं दो सुनाता हूं छोटे छोटे फार्मूले। नंबर एक, उसूल काफी में एक रिवायत है, मौजू उसका अलग है लेकिन इतना सा हमारे काम का है तो वो रिवायत मैं यहां ला रहा हूं। उसूल काफी की पहली जिल्द में बाब है फजीलतुल उलमा, उलमा की फजाइल में, वहां छठे इमाम से एक रिवायत बड़ी गजब बड़ी जबरदस्त है, सुनिए। इमाम फरमाते हैं इदा रअयतुमुल उलमा, आप टेंशन मत लीजिए कि मजमा कम है, बाहर सब कुर्सी भरी हुई है, आप टेंशन मत लीजिए, सलावत पर मोहम्मद। इदा रअयतुमुल उलमा मुहिब्बन लिदुनियाहुम, हजरत फरमाते हैं कि अगर देखो उलमा को कि ये दुनिया से मोहब्बत करने लगे हैं, अजीब अजीब रिवायत है वाकई। ये मत सोचिएगा कि हमारे ऊपर चिपक रही है, हम आलिम वालिम नहीं है, तालिब इल्मों में शुमार हो जाए तो उसी में बड़ा काम हो जाएगा, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसलिए ये हदीस हमारे ऊपर नहीं चिपकती, उलमा पे चिपकती, हम तो स्टूडेंट लाइफ हमारी अभी है। इदा रायतुमुल उलमा, अगर देखो उलमा को क्या मुहिब्बन ले दुनिया हम, वो दुनिया से मोहब्बत करने लगे हैं, हजरत फरमाते फतहमूहु अला दीनकुम, जल्दी से उनसे अपना दीन बचा लो, जल्दी से उनसे अपना दीन बचा लो। सुनाए आपको एक किस्सा सुन लीजिए, सलावत पर आता हूं। मरहूम शेख मुर्तजा अंसारी, नाम सुना रिदवानुल्लाह अलैह, ये उलमा है वाकई। शेख मुर्तजा अंसारी के पास आया कोई पैसे वाला, उसने देखा किराए के मकान, आए सिस्तानी आज भी किराए के मकान में, आप लोग पता नहीं पता है, तो वो किराए के मकान में है, उनके यहाँ अपना कुछ, कहने लगा साहब मैं जा रहा हूँ हज पर, ये कुछ पैसे हैं इसको रख लीजिए आप, ये खुम्स का नहीं है। उसका जवाब क्या था, ये खुम्स का नहीं है, ये मेरा अपना जाती पैसा है और मैं आपको ये दे रहा हूँ, हिबा कर रहा हूँ, एक मकान बनवा लीजिए अपना। ले लिया, चला गया हज। अच्छा तब का हज जो है 2 महीने से कम का तो होता नहीं था, आदमी जाएगा आएगा, खैर वो 1-2 महीने के बाद जब फिर पलटा तो फिर आगा के पास गया, तो अब हो सकता है दिल में रहा हो कि यार मेरे पैसे का, आदमी की फितरत होती है ना कि दिल में रहा हो कि पैसे का क्या हुआ हमारे, तो आगा ने कहा कि भाई वो तुम मकान के लिए देगा, जी जी क्या हुआ बन गया मकान, कहा चलो दिखलाते हैं। आगा शेख मुर्तजा अंसारी लेके उसको आए, एक मस्जिद थी, कहिए देखो बन के तैयार, कहिए ये मकान कहीं तो मस्जिद है सा, कह यार मकान बना लेते तो 10 साल रहते उसमें, 20 साल रहते बस ना, और उसके बाद हमारे लड़कों के पास चला जाता, वो पता नहीं क्या करते क्या ना करते, ये भी मकान ही है लेकिन यहाँ नहीं मिलेगा, यहाँ मस्जिद है, इसका एवज हमको आखिरत में मिलेगा जो हमसे कोई छीन नहीं सकता है। तो जहाँ ये होता है ना वहाँ आदमी कह के देता है कि ये आपको दे रहा हूं, माले इमाम नहीं है, तब भी वो राह दीन में खर्च करता है, आलिम ये है, सलावत पर मोहम्मद। तो इमाम ने वजह क्या है, अपना दीन बचाओ, क्यों फरमाया इदा रायतुमुल उलमा मुहिब्बन लिदुनियाहुम, अगर देखो उलमा को भी वो दुनिया से मोहब्बत करने लगे हैं,
فَتَّهِمُوهُ عَلَى دِينِكُمْ, جلدی سے اپنا دین ان سے سمیٹ لو, ہاں بچا لو. کیوں؟ اب امام کا جواب یہ ہے, اس لیے کہ محبت کا تقاضا یہ ہے. میرا موضوع علماء نہیں ہے, میرا موضوع ہے محبت کے کرشمے کیا ہیں. کہ محبت کا تقاضا یہ ہے کہ انسان جس سے محبت کرتا ہے محبوب کے ابروؤں کے اشارے پہ چلتا ہے. چونکہ یہ عالم دنیا سے محبت کرنے لگا ہے اس لیے اس کو تمہارے دین سے مطلب نہیں ہوگا, یہ دنیا میں جو فائدہ ہوگا وہ چلے گا, ہم سے اس سے مطلب نہیں ہے. اتنا نکلا نا کہ امام نے کیا فرمایا کہ محبت کا تقاضا یہ ہے کہ جس سے محبت ہوتی ہے آدمی اس کے ابروؤں کے اشارے پہ چلتا ہے. ایک نسخہ مل گیا, ہم دعوے دار ہیں کہ محب علی ہیں, ہم دعوے دار ہیں کہ محب اہل بیت ہیں. ہم کو بیٹھ کے یہ دیکھنا ہے کہ اگر کہیں فرمان مولا آ گیا, میرا دل کہتا ہے میں جاتے ہیں یا مولا فرماتے ہیں میں جاتے ہیں, وہیں طے ہو جائے گا کہ عاشق ہیں کہ نہیں ہیں. صلوات, وہیں طے ہو جائے گا. اور اس کی مثال, اس کی مثال محبت کا تقاضا یہ ہے کہ اگر ہم کو کسی سے محبت ہو گئی ہے تو نہ اپنی سوچ سوچ ہے نہ اپنی فکر فکر ہے, جو میرا محبوب چاہتا ہے, جو میرا معشوق چاہتا ہے. ایک آدمی ایسا ہے تاریخ اسلام میں کہ جس کی ایک تلوار پر پوری کربلا رکی ہوئی ہے, وہ چاہ لیتا تو کربلا کا وجود نہ ہوتا. کربلا کا کیا, یزید تخت ہی پر نہ بیٹھ پاتا اگر وہ چاہ لیتا. ایک تلوار پہ, سمجھ گئے نا, ایک تلوار پہ سب ٹکا ہوتا. کون؟ مالک اشتر, صفین. سنا ہے نا, یہ تلوار اٹھی ہے خیمے تک پہنچ گئے تھے. ایک تلوار کا کام تھا, جب باپ ہی مر جاتا تو یزید کا نمبر ہی نہ آتا. ہاتھ یوں ہے تب تک مولا کا آدمی پہنچ گیا. مالک, امام نے کہا پلٹاؤ, انصاف سے بتائیے, ہم آپ ہوتے تو کیا کرتے. ارشیمیاں, ہم آپ ہو, میں اپنی بات کر رہا ہوں. مالک بھائی مار دیجئے, جھنجھٹ ختم ہو جائے گی, پھر جا کے مولا کے آگے ہاتھ پیر جوڑ لینا ہے. سرکار غلطی ہو گئی, اب مولا غلطی ہو گئی, لیجیے گردن مار دیجیے, اب کیا کیجیے گا, اب تو ہو گئی. اور رحیم و کریم تو آئی ہیں, ہمیں جو حور کو معاف کر سکتے ہیں وہ مالک کو نہ کر دیتے. حور معاف ہو سکتا کہ مالک نہیں ہو سکتے تھے. کیا کیا, جھنجھٹ ختم ہو جاتی, جنگ تو جیت لیتے. لیکن مالک کا درس یہی ہے, تم سمجھتے ہو کہ جنگ جیتنا یہ ہے, ہم سمجھتے ہیں اطاعت امام اصل ہے اپنے نفس کی جنگ جیتنا. اصل اطاعت امام ہے. تو پہلا فارمولا ہم خود جانچ سکتے ہیں کہ کیا جہاں مسئلہ آ جائے کہ ایک طرف امام یہ فرماتے ہیں, میرا دل یہ کہتا ہے. دل کو پیچھے کر کے امام کی مرضی سب کچھ ہے. اگر یہ ہے ہم عاشق ہیں, ورنہ مولوی صاحب قبا پہننے والے بہت ہیں کائنات میں, امامہ لگانے والے بہت ہیں کائنات میں. کوشش کرو وسیع حسن, محب اہل بیت بن جاؤ. مولانا ہونا آسان ہے, محب اہل بیت ہونا مشکل ہے. شاعر ہونا آسان ہے, محب اہل بیت ہونا مشکل ہے. صاحب بیاض ہونا آسان ہے, محب اہل بیت ہونا مشکل ہے. پہلا فارمولا یہ ہے, دوسرا اور مجلس تمام. صلوات بر, ایک تو یہ ہو گیا کہ اگر دعوی عشق ہے تو نہ اپنی کوئی سوچ نہ اپنی کوئی فکر. بھائی آپ کربلا چلے جائیے نا, حضرت عباس کو دیکھ لیجئے, کیا ضرورت تھی عاشور تک بیٹھے رہنے کی, کیا ضرورت تھی عاشور تک بیٹھے رہنے کی. سات محرمہ, آپ امام ہیں آپ برداشت کیجیے, ہم سے نہیں ہو پاتا, ہم بچوں کی پیاس نہیں دیکھ پائیں گے. کر سکتے تھے, نہیں کر سکتے تھے, لیکن اس وقت تک نہیں گئے جب تک امام نے اجازت نہیں دی. اصل عشق اس کا نام ہے, اصل محبت اس کا نام ہے. یہ ایک. اب آئیے دو, ایک حدیث ہے ہمارے مولا امیر المومنین سلام اللہ علیہ, فرماتے اوصیکم, اچھا میں سمجھا اذان ہوئی, میں نے گھڑی دیکھی کہ ابھی وقت تو ہوا نہیں ہے. صلوات, اللہ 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 اللہ.
शायद जनानी मजलिस भी साथ साथ शुरू हुई, तो भाई वो अपनी सुने, हमें क्यों सुना रही हैं, हैं कहाँ गए भैया, कह दो अपनी सुने, हमें न सुनाए। सलावत बर मोहम्मद। लेकिन मसला ये भी तो है ना कि हमारी आवाज़ भी तो वहाँ जा रही है, तो हमारे डिस्टरबेंस को रोकने के लिए उन्होंने ये किया होगा, तो हम भी करें कि अंदर रहे आवाज़, वो भी करें कि अंदर, दोनों मिला वजह जो है मर्द औरत का झगड़ा अच्छी बात तो नहीं है ना। सलावत बर मोहम्मद। अच्छा, लेकिन मजलिस तो तबाह हो गई है। चलिए सलावत बर मोहम्मद। अच्छा, सुनने वाले को उतना डिस्टर्ब हो या ना हो जितना पढ़ने वाले को होता, तो ये एक हो गया नुस्खा ये कि जहाँ हमारी कोई सुन। दूसरा, बस 10 मिनट और 15 मिनट ख़त्म बाद, अमीरुल मोमिनीन फरमाते हैं, उसीकुम बेमहब्बतना, मैं वसीयत करता हूँ तुम लोगों को अपनी मोहब्बत की। ये जमा का सेगा है, मेरी नहीं, हम लोगों की यानी अहले बैत की मोहब्बत, तो ये तो कुरान से साबित है, मौला ने भी वसीयत की। उसके बाद का जो जुमला है मौला का, वो सुनिए। शिया घर में पैदा होना ये नेमत है खुदा की, लेकिन हम क्या कर रहे हैं। उसीकुम बिमहब्बतना, मैं वसीयत करता हूँ तुम लोगों को, हम अहले बैत से मोहब्बत करते रहना। वल एहसान इला शियातना, दो, और मैं वसीयत करता हूँ कि हमारे शियों के साथ बोलिए एहसान करते रहना, अच्छा सलूक करते रहना। अब हम नमाज रोज़ा कर रहे हैं, मुहब्ब अहले बैत हैं, मजलिस ही पढ़ते हैं, दुनिया से हमसे मतलब नहीं है। इमाम फरमाते हैं ना, हम ऐसी मोहब्बत कबूल। जुमला अगला है ये, फरमाते हैं वल एहसान इला शियातना, हमारे शियों के साथ अच्छा सलूक करते रहना। फिर फरमाते हैं फमन लम यफ़अल, अगर कोई ये नहीं कर सकता, यानी दूसरों के साथ नेकी नहीं कर सकता, फलैसा मिन्ना, वो हम में से नहीं है। तो यही मौला ने क्लियर कर दिया, आप चाहे जितने बड़े दावेदार हो मोहब्बत अहले बैत के, लेकिन दूसरे शियों के अगर आप काम आने लायक नहीं आए, तो आप कुछ हो सकते हैं, मोहब्ब अली नहीं हो सकते। सलावत बर मोहम्मद। काम नहीं आए। बस एक छोटी सी दास्तान सुनाता हूं मैं, नाम है अली, इत्तेफाक से बाप बेटे दोनों पक्के मुहिब अहले बैत। अब्बा का नाम यकतीन, बहुत मशहूर नाम है, बाप का नाम यकतीन, बेटे का नाम अली, पॉलिटिशियन भी हैं और काफी अच्छे मेयारी सियासतदान हैं, इतने कि हारून ने पेशकश कर दी अपने वजीर होने की, और वो भी हल्का फुल्का नहीं, डायरेक्ट जस्ट आफ्टर हारून, जिसको आज की जबान में क्या कहा जाए, प्राइम मिनिस्टर, वजीर आजम, छोटी मोटी चीज है, हम देखिए इसको कहते हैं इसको। लेकिन अली भाई ऐसे मोमिन आदमी, उन्होंने जवाब नहीं दिया। आए इमाम, सातवें इमाम का जमाना है, सुनिए और मौला आफर है, तो आप क्या फरमाते हैं, यानी बग़ैर इमाम की इजाज़त के मैं मिनिस्ट्री भी कबूल नहीं करूँगा। एक ज़माना वो था, एक ज़माना ये है कि हम जो है चंद दिन के इख्तदार के लिए इमाम पर जुमले कसने लगते हैं, रसूलुल्लाह पर करने लगते हैं, अल्लाह महफूज रखे हम सबको, सलावत बर मोहम्मद, वो लोग हम लोग। मौला ने कहा कबूल कर लो, इसका मतलब यह हुआ कि आपको इजाज़त है, आप कीजिए काम, कोई हर्ज नहीं, चाहे जिस पार्टी में रहिए। इमाम ने कहा एक्सेप्ट कर लो, बट हमारे चाहने वालों के काम आना, एक वादा तुम करो, एक वादा मैं करता हूं, तुम हमारे शियों का काम करोगे, बचाने का काम हमारा होगा। बाबा तुम पहले उन पर एतबार करके तो देखो, वो वादा कर रहे हैं बचाने का, तुम बचने के चक्कर में क्या क्या हरकतें किए जा रहे हो, पहले उन पर एतबार। ठीक है मौला, हो गया, ये हो गए प्राइम मिनिस्टर। अब मैं आपको पहले एक छोटे छोटे दो किस्से, आप लोगों से माजरत के साथ बच्चों के लिए, छोटे छोटे दो किस्से सुनाता हूं जिसमें इमाम ने वादा निभाया कैसे।
صلوات بر محمد. تو بڑے کلوز تھے ہارون سے. ہارون نے کچھ پیسہ اور خلعت لباس وغیرہ دیا. یہ اتنے عاشق تھے کہ پورا تحفہ ہارون کا اٹھایا بھیج دیا کہاں؟ امام کے پاس. امام نے پیسہ رکھ لیا, جو خلعت تھی اس کو واپس کر دیا, یہ کہہ کے رکھو کام آئے گا. ہم آپ جاتے ہیں کربلا نا, زری سے مس کر کے لاتے ہیں تو کتنے احترام سے رکھتے ہیں. وہاں تو ڈائریکٹ امام کے ہاتھ سے مس ہو کے آ گیا ہے. تو اب علی بھائی نے اس کو بڑھیا خوشبو وشبو لگا کر کے بڑے اہتمام سے رکھ دیا. ایک ان کا کوئی غلام تھا, کسی بات میں ڈانٹا واٹا ہوگا واللہ عالم, وہ تب گیا, اس ڈائریکٹ چلا گیا ہارون کے پاس. اب چونکہ پرائم منسٹر کا آدمی ہے تو کوئی روکنے والا بھی نہیں, پہنچ گیا. کہا اس میں بڑا احترام اعتبار کرتے ہیں آپ, پکا رافضی ہے. کیسے؟ کہ وہ آپ نے دیا تھا, بھیج دیا اپنے امام کو. کہ وہ کون سی بات, ابھی چیک ہو جائے گا. اچھا پیسہ تو نہیں چیک ہو سکتا نا, پیسہ تو بھی خرچ ہو گیا. امام نے بلایا, وہ ہارون نے بلایا علی بھائی کو, ارے بھائی میں نے آپ کو کچھ خلعت ولعت دی تھی. کہا جی ہاں. ہائے, کہا بالکل ہے, منگوا سکتے ہو؟ کہا ابھی منگوا لیتے ہیں, جانے کی بھی ضرورت نہیں ہے. اے ادھر آؤ, وہاں گھر جاؤ, وہاں فلاں کمرے میں بڑا سا ایک بکسہ, اس میں ایک صندوقچی لے آؤ. وہ لے آئے, کھولا گیا, پورا دربار بہک اٹھا صاحب, ایسی خوشبو بھی لگا کے رکھا تھا. کہنے لگے بڑے احترام سے رکھے ہوئے ہو. علی بھائی کو چانس مل گیا. کہنے لگے حضور آپ کا تحفہ ہے نا. یہ گئے تھے شکایت کرنے, جس نے شکایت کی اس کو تختے چڑھا دیا گیا. کہا جاؤ کوئی بات نہیں ہے, امام کا پہلا وعدہ پورا ہوا, تم کام کرو, بچانے کی ذمہ داری ہماری ہے. صلوات. سنیے, دو چمتی چمتی دو پیر کا مسا کیسے کرنا چاہیے؟ ایسے کہ ایسے ہم لوگوں کا پڑھایا جاتا ہے مولوی کلاس میں, کہ معکوسن آیا, ایسے ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا. یہ وہ اختلاف اس زمانے میں بھی تھا, ایسے ہوگا کہ ایسے ہوگا. لوگوں نے کہا چلو علی بھائی سے پوچھتے ہیں, بہت کلوز ہیں امام کے. علی بھائی نے کہا کہ امام موجود ہے تو ہم کون ہیں فتویٰ دینے والے. ایک جگہ روایت میں چھٹے امام فرماتے ہیں, سن لیجئے اس کو, کہ فتویٰ دینے سے ایسے بھاگو جیسے آدمی شیر سے بھاگتا ہے. جلدی سے اپنی عقل لگا کے مت دین میں دخالت کریں مولوی صاحب. صلوات. تو ہم کون ہیں فتویٰ دینے والے؟ امام امام کیا لکھ دیا کہ یہ یہ چیز ہے. کوئی لوگ پوچھ رہے ہیں کہ مسا کیا ایسے ہو سکتا ہے یا ایسے ہو پیر کا, اس کا جواب دینا چاہیے تھا نا امام کو. امام نے اس کا جواب ہی نہیں دیا. اب نیا طریقہ وضو کا, تین بار کلی کر لیا کرو, تین بار ناک میں پانی ڈال لیا کرو, تین بار چہرہ دھلا کرو, تین بار دونوں ہاتھ یہاں سے لے کے انگلی سے لے کے یہاں تک کوہنی تک دھلو, اس کے بعد کان اور گردن سب ملا کے مسا کر لو, پیر دھل لیا کرو. بولیے, واٹس یور نیم مسٹر عباس بھائی؟ مانتے ہم لوگ بھائی یار, ابھی تک تو چھٹے امام تک تو یہ تھا, یہ نیا بالکل امام ہے. لیکن وہاں وہی ہے محبت اسی کا نا, اپنے آپ کو حوالے کر دو. انہوں نے جو فرما دیا فرما دیا. انہوں نے امام کا حکم ہے ویسے ہی شروع کر دیا وضو. ادھر ان کی شکایت پہ شکایت, شکایت پہ شکایت, شکایت پہ شکایت. جو ہماری قوم کے پولیٹیشینس ہیں, اگر ان تک آپ پہنچ سکے, میرے روابط کوئی خاص نہیں ہے, ان کو یہ بات بتائیے کہ تم اگر قوم کے کام آؤ گے نا, اہل بیت تمہارا ساتھ دیں گے. صلوات. اور یہ بات میں کہیں پڑھ رہا تھا مجلس کے بعد, کوئی آئی ایس تھے, انہوں نے باقاعدہ جو ہے کہا کہ بالکل صحیح کہا مولانا آپ نے, اپنا سنایا کہ میں نے ایک جو ہے وہ بندے کا کام کیا, مجھ کو پھنسنا چاہیے تھا مگر معجزاتی طور پر میں نکل گیا اس کیس سے. تو آپ کر کے دیکھیے, قوم کے کام آ کے دیکھیے, وہ وعدہ کرتے ہیں کہ ہم بچائیں گے. امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف, سن لیجیے, توقیع میں فرمایا ہے مرحوم سید ابو الحسن اصفہانی سے, جو امام نے, ہمارے امام نے, رخص نفسک للناس, اپنے کو پبلک کے لیے آسان بنا دو.
वजलुस फिद दहलीज, घर के सामने बैठा करो, यानी पब्लिक को मिलने में तुमसे दुश्वारी ना हो। इमाम जमाना ने वादा किया, नहनु ननसुरुक, हम परमानेंट तुम्हारी मदद करते रहेंगे, लेकिन शर्त ये है उनकी मदद चाहते हो उनके वालों की मदद करो। सलावत पर मोहम्मद और फरमा रहे हैं, मेरे तो दिमाग में, मैं जानता हूं ऐसे लोगों को, जीत गए इलेक्शन, प्रधान ही का था गांव का, वो आया कर लगा प्रधान जी वहां वाला जो है थोड़ा सा बंजर है, पट्टा कर दीजिए, घर बना लूं। उन्होंने कहा मजलिस का तबर्रुक है क्या? गया वो दिन आया ये दिन, 40 साल हो गया, कभी 2 वोट से हारते हैं कभी 5 वोट से हारते हैं। सलावत पर मोहम्मद जी आए का एक और सलावत पर मोहम्मद, तो अब शिकायत पे शिकायत चल रही है और ये बेचारे टेंशन में। एक दिन किसी ने जो है वो कोई कायदे से शिकायत की, हारून ने कहा यार बहुत तो आजमा चुके हैं, कहीं पकड़ा नहीं जाता ये, का एक चीज है का क्या, का नमाज चेक कर लीजिए इनकी, सबके सामने नमाज नहीं पढ़ते। उन्होंने कहा ये ठीक है। हारून ने बुलाया इनको, बातें इधर की उधर की, यहां तक के नमाज का वक्त हो गया। कहने अब कहाँ जाओगे, खाना खा लो तभी जाओ, और पानी भिजवाता हूँ, वजू करो, नमाज पढ़ो, मैं भी नमाज पढ़ के आता हूँ, खा के तब जाना। अब बेचारे अली भाई को तो कुछ पता नहीं, और हारून बजाय जाने के कहीं खड़ा हो करके देख रहा है, नमाज की नौबत ही नहीं आई, पहले तो वजू ही में चेक हो गए बेचारे। कहते हैं कि अभी पूरा वजू ख़त्म भी नहीं हुआ था, हारून निकल आया, आज के बाद से तुम्हारी शिकायत कभी कबूल नहीं करूँगा, बात ख़त्म हो गई। अब जैसे ही ये केस हुआ, पीछे से इमाम का खत आया, जो खतरा था टल गया है, अब जैसे वजू करते थे वैसे किया करो। सलावत और फरमाया, कहने का मतलब यह कि तुम वो वादा करते हैं हम मदद करेंगे, कितना आदमी नजदीक है इमाम से और इस तरह इमाम ने बचाया है ना, जरा सा चूके, इमाम ने कहा चले जाइए, तो आप यहां से जाइए। आप एक आदमी था, ऊंट ऊंट चराने का काम था, नाम था उसका इब्राहिम, तो आप वो ई रक्शे वाले की औकात क्या है ना, वैसे ऊंट चराने वाला इब्राहिम जम्माल, उनको कोई काम था, उन्होंने सोचा यार अभी तो अपना आदमी है बगदाद में, अली भाई से मिलते हैं, अली भाई के पास टाइम ही नहीं था, मिले ही नहीं। थोड़ा सा हम लोगों को भी लिहाज करना चाहिए, बेचारा उस मंजिल पर है तो उसकी भी अपनी कुछ मजबूरियां होंगी, बहुत जल्दी नाराज भी नहीं होना चाहिए। कौम की जिम्मेदारी है कि नाराज ना हो, हमारे नेता की जिम्मेदारी है कि कौम का ख्याल रखे। सलावत पर मोहम्मद, दोनों की जिम्मेदारी है। हम लोग बहुत जल्दी दब जाते हैं, तो अब वो नहीं मिले मिले जो भी रहा हो, वापस आए इमाम से कुछ बात निकली, इन्होंने नकल कर देगा, ठीक है ये गए साहब हज वज करने के लिए, क्या हुआ, लो इमाम से मिल लें, दरवाजा खटखटाया, खादिम निकला, कहिए। तो पहले तो चौंके, भाई प्राइम मिनिस्टर आया और उससे जो है वो आदमी कह रहा कहिए, आइए आइए होना चाहिए था ना, करे भाई मैं अली हूँ, कहा वो जानते हैं आपको, साहब पहचानते हैं, खैरियत क्या, कैसे तशरीफ लाया, अरे इमाम से मिलने आए और कैसे आए, हजरत ने फरमाया है कि नहीं मिलेंगे। कुछ समझ में आया आपके, इतना साथ देने वाला इमाम, एक चरवाहे पर बेतवज्जोही की है, जनाबे आयतुल्लाह होश में रहिए, जनाबे आईएस होश में रहिए, जनाबे मिनिस्टर होश में रहिए, अगर इमाम नाराज हो गए ना तो दुनिया भी जाएगी और आखिरत भी जाएगी। और इमाम खुश होते हैं कब, जब उनके चाहने वाले, कमजोरों पर नजर रखो, गरीबों पर नजर रखो। बहुत गिड़गिड़ाए रोए फरियाद की, तो इमाम का मकसद तो दो भी जानबूझ के नहीं किया बेचारे, तब बस एक तवज्जो दिलानी था, जब बुला लो मौला गलती का, वो गया था इब्राहिम, क्यों नहीं मिले आप उससे, चरवाहा इसलिए, गरीब आदमी इसलिए, ई रक्षा चलाता है इसलिए, है वसीका स्कूल में मामूली सा टीचर है, मजलिस वजलिस पढ़ता, उसकी कोई औकात नहीं है, आप आईएएस हैं, बड़े आदमी हो गए आप, मौला गलती हो गई सर, का मुझसे कहने से थोड़ी कोई फायदा है, ये है असल जी, तब का जब तक इब्राहिम माफ नहीं करेंगे हमसे कोई मतलब नहीं है। अरे मौला वो तो कूफे का रहने वाला है, और यहां से हम जाएं कैसे, हम
आप खुश हो जाइए, जो करना होगा हम करेंगे। मोहब्बत इसका नाम है, इश्क इसका नाम है। मेरे मौला तुम खुश रहो, मेरे आका तुम खुश रहो, जो कहोगे हम करेंगे। कर तुम तैयार हो, हम तैयार हैं। चले जाओ बकी कब्रिस्तान, वहां एक ऊंट मिलेगा, उस पर बैठ जाओ, तुम्हें कुछ नहीं करना है। वो सब उसके अंदर जो है फीड है, यूपीएस वगैरह, वो क्या कहते हैं उसको, जीपीएस वगैरह लगा हुआ है उस ऊंट के अंदर, लोकेशन जो है फीडेड है। तुम बैठ जाओ, ले जाएगा सीधे वो ऊंट लेके आया चरवाहे के घर। प्राइम मिनिस्टर साहब उतरे, दरवाजा खटखटाया, अरे खैरियत का, खैरियत होती तो आते, मुझे माफ कर दो। अरे साहब कोई बात नहीं, ऐसे तो कहेगा ना आदमी, नहीं नहीं माफ कर दो। कहा ठीक है साहब, माफ किया। कहा ऐसे नहीं। कहा फिर कहा जो तुमको एहसास जिल्लत हुआ, जो तुमको तौहीन का एहसास हुआ, वो मुझको होना चाहिए। तो कहा मैं अपना ये रुखसार रखता हूँ जमीन के ऊपर, अपना पैर मेरे गालों पे रख दो, तब मैं समझूंगा कि तुमने माफ किया। नहीं तैयार हो रहे थे इब्राहिम, इतनी बड़ी शख्सियत, इमाम के सहाबी, दुनियावी मनसब भी, अरे नहीं सब का ना करना पड़ेगा। इब्राहिम ने रखा अपना पैर, वहां से वापस आए, इमाम ने कहा ठीक है जाइए, आइंदा ऐसा नहीं होना चाहिए। ये दूसरा नुस्खा, अगर पूरे दीन की असास और बुनियाद मोहब्बत अहले बैत पर है। अहले बैत अपनी मोहब्बत कब एक्सेप्ट करेंगे, जब उनके चाहने वालों पर तुम्हारी, बोलिए तवज्जो। बस दो जुमले मसाइब के और ख़त्म हो दो। ये तो दर्स दिया है अहले बैत ने हमको, अमामा कबा सूटेड बूटेड कोई फ़ायदा नहीं। अगर वो नाराज़ हो गए, अगर वो खुश नहीं हुए, तो फिर बेकार है हमारे लिए। पालने वाले तुझे वास्ता है उन्हीं ज़वात मुकद्दसा का, हमको तौबा की तौफीक अता फरमा, और अहले बैत जैसा चाहते हैं वैसा बनने की तौफीक अता फरमा। यही मकसद था इमाम का, फरमाते हैं इन्नी खरजतु लतलब अलइस्लाह फी उम्मत जद्दी, मैं निकला हूँ ताकि अपने नाना की उम्मत में इस्लाह कर सकूँ। क्या तुम नहीं देख रहे हो, लोगों को नेकियों का हुक्म नहीं दिया जा रहा है, बुराइयों से मना नहीं किया जा रहा है। मैं इसलिए निकला हूँ अन आमुरा बिल मारूफ व अनहा अनिल मुनकर, ताकि लोगों को नेकियों की तरफ बुलाऊँ, बुराइयों से रोकूं। और इस मकसद के तहत यजीद की बैत से इनकार किया। करबला आ गए, कौन है दुनिया में जिसको अपने जवान से मोहब्बत नहीं होती, कौन है दुनिया। वो भी ऐसा बेटा कि चलते थे लगता था रसूलुल्लाह चल रहे हैं, बोलते थे लगता था रसूलुल्लाह बोल रहे। 32 साल का भाई, सब कुर्बान कर दिया इसी मकसद के तहत। और एक वक्त वो आ गया कि जब मेरा मौला तन्हा है, मेरा मौला अकेला है, अब कोई नहीं है। तारीख कहती है फनदरा यमीनन व शिमाला, इमाम ने दाहिने देखा बाएं देखा। इसी तरफ तो मरहूम मीर अनीस आलल्लाहु मकामहु ने भी फरमाया है, ना आसरा था कोई शाह करबलाए को, फकत बहन ने किया था सवार भाई को। आए दरे खैमा पर ज़ैनब खुदा हाफिस, ए रुकैया और रुबाब खुदा हाफिस। रिवायत कहती आई दोनों बाहें इमाम के गले में डाल के लिपट गईं। भैया अकेली ज़ैनब यतीमों को देखे, बीमार को देखे, बेवाओं मैं न जाने दूंगी, समझ गए। फाशारा अलैहिस्सलाम इला कल्ब उख्ते, भाई ने बहन के दिल की तरफ इशारा किया। न जाने उस इशारे में क्या खसूसियत थी, जुदा हुई। अच्छा भैया जाओ, खुदा हाफिज। बहुत से मनाजिर हैं जिसमें से एक मंजर, और बस ख़त्म दुआ। कहते हैं ज़ैनब
मैं चाहता हूँ अपने बेटे से रुख्सत हो लूँ, अपने फर्जंद से रुख्सत हो लूँ। मरहूम अली नकी फैज़ुल इस्लाम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, आगे आगे जनाब ज़ैनब हैं, पीछे पीछे इमाम हुसैन। आए उस खैमे में जो मखसूस था इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम से, गशी तो नहीं कह सकते लेकिन तकरीबन वैसे ही कैफियत थी, पड़े हुए हैं। नकाहत का आलम यह है, बीबी ने शाना हिलाया, बेटा उठो, बाप आया है, रुख्सत आखिर को आया है। इमाम ने आंखें खोल दी, इतनी नकाहत है, इमाम से ज़्यादा कोई जानता है इमाम का एहतराम कैसे होना चाहिए? हाँ, इमाम से ज़्यादा कोई जानता है कि बाप का एहतराम कैसे होना चाहिए? उठना चाहा मगर नकाहत का आलम यह था, नहीं उठ पाए, रुक किया जनाब ज़ैनब की तरफ। फरमाते हैं, पुपी अम्मा ज़रा पुश से सहारा दे दीजिए ताकि बाबा के एहतराम में बैठ तो सकूं। जनाब ज़ैनब के हाथों के सहारे बैठे, गौर से बाप को देखा, क्या हुआ बाबा? जंग। क्या हुआ बाबा? जंग। एक एक को पूछते रहे और इमाम एक एक का जवाब देते रहे, मारे गए, मारे गए। मैंने पढ़ा नहीं है कहीं, लेकिन लगता यह है कि जैसे इमाम को अपने बीमार फर्जंद पे तरस आ गया हो। कब तक ये पूछते रहेंगे और कब तक मैं बताता रहूंगा मारे गए मारे गए? शायद सवालात के सिलसिले को ये कह के इमाम बंद करना चाहते हैं। फरमाते हैं, बेटा इतना समझ लो, मर्दों में मेरे और तुम्हारे अलावा कोई बाकी नहीं है। इतना सुनना था वो इमाम जो उठ के बैठ नहीं सकते थे। रुख किया जनाब ज़ैनब की तरफ, फरमाते फूफी अम्मा एक आसा ला दीजिए, फूफी अम्मा एक नैजा ला दीजिए। मेरे लाल असा क्या करोगे, मेरे लाल नैजा क्या करोगे? फरमाया, फूफी अम्मा देख नहीं रही है, मेरा बाप अकेला है, असा पे तकिया करूंगा, नैजे से बाबा की तरफ से दिफा करूंगा। भाई इमाम तड़प गए, बेटा तुम्हें मेरे हक की कसम है, बैठ जाओ, तुम्हें कूफे जाना है, तुम्हें शाम जाना। وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون إنا لله وإنا إليه راجعون। मैं भी पढ़ता हूँ, मेरे साथ आप भी दोहराइए मरहूमा के ईसाल सवाब की नीयत से। اللهم صل على محمد وآل محمد, اللهم صل على محمد وآل محمد।